चलो राशिद भाई तुम कुछ बोलना शुरू करो। अच्छा अच्छा सा लगना चाहिए ब्लॉग। देखिए ये क्या आ रहा है इधर, कुछ आ रहा है यहाँ पर, वो दिख रहा है मेरे को, लेकिन अंदर में जा नहीं सकता हूँ क्योंकि लहर आ जाती है। देखिए नहीं राजा ठीक। बाकी आप देख सकते हैं समुद्र का मजा ही तो कुछ अलग बात होती है यार। बाकी बोलना भी नहीं आ रहा कुछ अच्छा है तो बोलो, कम से कम लगे तो भी वीडियो बनाइए। कुछ भी बोल रहे हो यार।